अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम मोहम्मद रिजवान आपकी बारगाह में हाजिर हूँ। हम अपने चैनल पे आपका दिल के साथ इस्तकबाल करते हैं। दोस्तों, मैं आपके लिए नायाब नुस्खे लेके आता हूँ। आज मैं आपके लिए एक बहुत ज़बरदस्त नुस्खा लेके आया हूँ जो आपकी किचन में मौजूद है और आप उससे अपना इलाज कर सकते हैं। ये उन लोगों के लिए ये नुस्खा है जिनको सर्दी की वजह से नज़ला, ज़ुकाम, गले की ख़राशें, उल्टियाँ, बुखार, दस्त, ये चीज़ें पैदा होती हैं। दोस्तों, तो अगर आप इनका अपने किचन से ही इलाज करना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पे बने रहें। इंशाअल्लाह आज मैं आपको बहुत अहम मालूमात बता रहा हूँ। आइए मैं आपको नुस्खे की तरफ लेके चलता हूँ। उससे पहले आपसे मेरी गुजारिश है, प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सर्दी से होने वाले नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, उल्टियाँ जिनको टैग बोलते हैं, पलटी भी कहते हैं, दस्त हो जाते हैं तो अब ऐसे में हमें डॉक्टर के पास जहाँ भागना पड़ता है, फिर हमें अंग्रेज़ी दवाई का सहारा लेना पड़ता है। तो दोस्तों, आज मैं आपको आपके किचन से ही इलाज बता रहा हूँ। आप इसको इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह आपकी ज़ुकाम, खांसी, गले में ख़राशें, सर्दी का लगना, पलटियाँ, दस्त, ये सारी शिकायतें दूर हो जाएंगी। आपको इसमें लेना है फिलफिल दराज, फिलफिल दराज, मिर्च सिया, सौंठ। दोस्तों, ये आप तीनों चीज़ें ले लें हम वज़न, और इनका बारीक सफ़ूफ बना लें। जब सफ़ूफ आपका तैयार हो जाए तो आप अपने घर में रखें। ये वक्त पे आपको कभी भी काम आ सकता है। अगर सर्दी की शिकायत है, नज़ले की शिकायत है, ज़ुकाम की शिकायत है, खांसी की शिकायत है, या फिर आपके गले में ख़राशें बहुत ज़्यादा हो रही हैं, तो आप इसमें से 2 ग्राम ये सफ़ूफ निकालें, 1 गिलास दूध में उबालें, उबालने के बाद उसको पी जाएं। इंशाअल्लाह ये सारी दिक्कतें ख़त्म हो जाएंगी। छोटे बच्चों को 125 मिलीग्राम से 500 मिलीग्राम तक दिन में 2 मरतबा दें। बड़े हजरात दिन में 3 मरतबा इसको इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ये सारी दिक्कतें दूर हो जाएंगी। दोस्तों, आपसे मेरी गुजारिश है, मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं और इसी तरह की जानकारी हासिल करने के लिए मेरे साथ बने रहें। अल्लाह हाफ़िज़।